अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं हूँ आपका होस्ट अमजद जंगेजो और आप देख रहे हैं सब मालूमात। दोस्तों, सबसे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा हमेशा की तरह कि अगर आपने हमारे चैनल सब मालूमात को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल सब मालूमात को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नेक्स्ट आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिलती रहे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप लोगों ने काफ़ी मोबाइलों में ये देखा होगा कि उस मोबाइल में जब किसी की कॉल आती है तो उस मोबाइल के अंदर उस बंदे के नाम के साथ रिंगटोन चलता है। तो दोस्तों, आप भी ये सोचते होंगे कि ये रिंगटोन किस तरह बनाते हैं, कहाँ से लेके आते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको करके दिखाऊंगा कि ये वीडियो दिखा भी दूंगा कि ये वीडियो कहाँ से लाते हैं और किस तरह डाउनलोड करते हैं। तो दोस्तों, अपने नाम के साथ अपने नाम से मुंसलिक रिंगटोन किस तरह डाउनलोड करते हैं ये मैं आज की इस वीडियो में करके दिखाऊंगा आपको। दोस्तों, काफ़ी सारे दोस्त जो है ना ये रिंगटोन बनाते नहीं हैं। इंटरनेट पे ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो आपको ना मिले, हर चीज़ आपको मिल जाती है। तो दोस्तों, वो एक सेकंड का काम है, सिर्फ आपको सर्च करना है अपने नाम के साथ और आपको डाउनलोड करनी है। आपको बनाने की ज़रूरत ही नहीं है, आप बस डाउनलोड करें और अपने मोबाइल के रिंगटोन में सेव कर लें, आ जाएगी। सिंपल तरीका है, आपको करके दिखा देता हूँ, कोई मसला नहीं है। तो आइए चलते हैं आज की इस वीडियो की तरफ। दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आप अपना मोबाइल का गूगल क्रोम खोलेंगे, ब्राउज़र खोलने के बाद आपको यहाँ क्या करना है, गूगल खोलना है। गूगल खोलने के बाद आपको यहाँ क्या करना है, यहाँ जिस भी नाम की आपको रिंगटोन चाहिए तो आप वहाँ उस रिंगटोन का नाम लिखेंगे। अब मिसाल की बात मुझे चाहिए अमजद के नाम से, मैं लिखता हूँ अमजद। अब मैं लिख लेता हूँ मिस्टर अमजद। अब सिर्फ मैंने नाम लिख लिया। अब देखिए नीचे ये आ गया मिस्टर अमजद प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। अब मैं क्या करता हूँ, मिस्टर अमजद लिखने के बाद सिर्फ आपको यहाँ क्या लिखना है, FDMR। मैंने लिख लिया मिस्टर अमजद FDMR। ये पहले वाले लिंक पे क्लिक करूँगा। अब दोस्तों देख लें, ये सबसे पहले जो लिंक आ रहा है आप इसी में चले जाएं तो इसमें आपको बहुत आसानी से मिल जाएगी। अब देखें ये क्या लिखा हुआ है, मिस्टर अमजद साहब कोई आपको याद कर रहा है, प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। अब मैं ये भी डाउनलोड कर सकता हूँ। अगर मुझे खाली ये चाहिए कि मिस्टर अमजद प्लीज़ पिकअप द फ़ोन तो मैं ये भी डाउनलोड कर सकता हूँ। अब दोस्तों मैं ऊपर वाली डाउनलोड करता हूँ। ये देखें दोस्तों, आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद ये लिखा हुआ है डाउनलोड, इस डाउनलोड पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ आ जाएगी। अब दोस्तों ये देखें बिल आ गई। अब ये डाउनलोड कैसे होगी, हमारे मोबाइल में सेव किस तरह होगी, ये 3 डॉट वाले आप ऑप्शन देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। ये लिखा हुआ है डाउनलोड, ये डाउनलोड हो जाएगी। डू यू वांट टू डाउनलोड मिस्टर अमजद साहब कोई आपको याद कर रहा है, प्लीज़ पिकअप द फ़ोन FDMR सेइंग 2.MP3 अगेन। ये इसलिए मुझे ऑप्शन बता रहा है कि मेरे पास ये ऑलरेडी पड़ी हुई है मेरी इंटरनल मेमोरी में, तो इसलिए मुझे ये ऑप्शन दे रहा है, वरना ये आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्ट डाउनलोड हो जाएगी। तो दोस्तों, इस तरह आप किसी भी नाम की रिंगटोन यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। लाइक करने से आपका कोई भी खर्चा नहीं होगा, हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। अल्लाह हाफ़िज़।